देखिए ये ढाणी भानमल राय गांव में शिव मंदिर है। ध्यान से देखिए, यही शिव मंदिर है जहां से आवाज़ आ रही है ओम नमः शिवाय की। यहाँ पे एक पाइप लगा हुआ है, उस पाइप से ही ओम नमः शिवाय का आवाज़ आ रहा है। लोगों की भीड़ क्रमशः बढ़ती हुई, ये देखिए सुनने के लिए, ये सुनने के लिए लोगों की भीड़ लगी हुई है। और ये देखिए उसी को देखते हुए लोग हरि कीर्तन कर रहे हैं अपने अपने भक्ति रस में। सब लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं, कोई प्रसाद चढ़ा रहा है, कोई सब लोग कुछ ना कुछ कर रहे हैं। ये देखिए शंकर जी की महिमा है। सावन से पहले यही भगवान शिव है, यही पाइप है और पाइप से ही आवाज़ आ रही है।